नमस्कार दोस्तों, अगर आप काफ़ी समय से सूखी खांसी से परेशान हैं, खांसी ठीक नहीं हो रही है, आपके गले में, आपके फेफड़े में ड्राइनेस रहती है, खांसते समय काफ़ी जोर लगाना पड़ता है। इसके साथ में जिन लोगों को बात करते समय भी खांसी आना शुरू हो जाती है और रात में खांसी की समस्या उनकी बढ़ जाती है, तो उनको एक होम्योपैथिक मेडिसिन का इस्तेमाल जरूर करना चाहिए। मेडिसिन का नाम है मेफाइटिस 30 पोटेंसी में। इस मेडिसिन की 2-2 बूंदें दिन में 3 बार लेनी चाहिए। कुछ दिनों तक इस्तेमाल करें, आराम आ जाए तो उसको बंद कर दें।